Hello there, I am iFactner and you are watching iFactner.com's Learn Hindi and Urdu through English video tutorial. In today's tutorial, we are going to learn how to talk about family in Hindi and Urdu. We will learn about different family relations, and then we will learn how can we talk about our family with others and how can we compliment others about their families. So let's start. Family is called parivar or khan दान इन हिंदी एंड उर्दू. परिवार खानदान, फैमिली परिवार खानदान. इमीडिएट फैमिली इज कॉल्ड फौरी परिवार और फौरी खानदान. Khandan is an Urdu word, whereas Parivar is a Hindi word. Fauri Parivar, Fauri Khandan. Immediate family, Fauri Parivar, Fauri Khandan. Nuclear family. Nuclear family is Infaradi Parivar or खानदान. इनफरादी परिवार और इनफरादी खानदान. न्यूक्लियर फैमिली इनफरादी परिवार इनफरादी खानदान. फादर डैड और पापा इज कॉल्ड पिता अब्बू और बाबा. पिता इज अ हिंदी वर्ड एंड अब्बू इज एन उर्दू वर्ड. पिता अब्बू बाबा. फादर डैड पापा. पिता अब्बू बाबा. मदर और मॉम इज कॉल्ड माता और अम्मी. माता अम्मी. मदर मॉम माता अम्मी. सिबलिंग्स. सिबलिंग्स आर जस्ट कॉल्ड बहन भाई. बहन भाई. सिबलिंग्स बहन भाई. ब्रदर इज भाई. भाई भाई. सो इट्स बेटर इफ आई राइट इट लाइक दिस भाई. एंड हियर आई विल ऑल्सो राइट इट लाइक दिस बहन भाई. भाई ब्रदर भाई. सिस्टर इज बहन. बहन बहन. सिस्टर बहन. एल्डर ब्रदर बड़ा भाई. बड़ा भाई. एल्डर ब्रदर बड़ा भाई. यंगर सिस्टर छोटी बहन. छोटी बहन. यंगर सिस्टर छोटी बहन. एल्डेस्ट सब से बड़ा. फॉर अ मेल एंड सब से बड़ी फॉर फीमेल. सबसे बड़ा. सबसे बड़ी.
एल्डेस्ट, सबसे बड़ा, सबसे बड़ी। यंगेस्ट, सबसे छोटा, फॉर मेल एंड सबसे छोटी फॉर फीमेल। सबसे छोटा, सबसे छोटी, यंगेस्ट, सबसे छोटा एंड सबसे छोटी फॉर फीमेल। स्पाउस, स्पाउस इज़ आइदर पति या पत्नी और खावंद या बीवी। पति या पत्नी इज़ यूज्ड इन हिंदी एंड खावंद या बीवी is usually used in Urdu, but they can be used in both the languages. Spouse, pati ya patni, khawand ya biwi. Husband is pati or khawand. Pati, khawand. It's khawad. Husband, pati khawad. Wife, patni biwi. Patni or biwi. Wife, patni or biwi. Fiance is man. मंगेतर, मंगेतर, फियांसे, मंगेतर। चिल्ड्रन, बच्चे, बच्चे, चिल्ड्रन, बच्चे। किड्स आर अगेन बच्चे, बच्चे, किड्स, बच्चे। सन, बेटा, बेटा, सन, बेटा। डॉटर, बेटी, बेटी, डॉटर, बेटी। ओल्डर, बड़ा, बड़ा, ओल्डर, बड़ा। यंगर, छोटा, छोटा, यंगर, छोटा। न्यूबॉर्न इज नवा जत और नो जायदा। नवाजत, नौजायदा। न्यूबॉर्न, नवाजत, नौजायदा। मायसेल्फ, मैं, मायसेल्फ, मैं। एक्सटेंडेड फैमिली, एक्सटेंडेड फैमिली इज आइदर परिवार और ख़ानदान। सो इन हिंदी एंड उर्दू वी यूजली डोंट यूज़ एक्सटेंडेड फैमिली, वी जस्ट यूज़ द न्यूक्लियर फैमिली एंड फैमिली, द इनफ़रादी ख़ानदान और परिवार, और परिवार और ख़ानदान। एक्सटेंडेड फैमिली, परिवार, खानदान। रिलेटिव्स आर रिश्तेदार, रिश्तेदार, रिलेटिव्स, रिश्तेदार, रिश्तेदार।
paternal father side family is called Dhadyal. Dhadyal. Paternal Dhadyal. Maternal mother side family is called Nanyal. Nanyal. Maternal Nanyal. So it's Nanyal, but ha is very soft, Nanyal. Grandparents are usually called Bade Abbu or Ammi. Bade Abbu, Bade Ammi. Bade Abbu, Bade Ammi. Paternal grandparents, Dhadyal, Dhadyal. You can just say, because Dada, Dadi. Because these are the special words, therefore you can say paternal grandparents as Dada, Dadi. Dada, Dadi. So people will understand that you are talking about your dad's dad and mom. Paternal grandparents, Dada, Dadi. Paternal grandfather, grandpa or grandpa are is known as Dada, or some people say Bade Abbu, but usually we use Dada. Dada, Bade Abbu. Paternal grandfather, grandpa, grandpa, Dada, Bade Abbu. Paternal grandmother, grandma or grandma is Dadi or Badi Ammi. Usually we say Dadi. Or out of love, some people say it like Dado. Dadi, Dado. Paternal grandmother, grandma, grandma, Dadi, Dado. Maternal grandparents are called Nana, Nana or Nani. Nana, Nani. Maternal grandparents, Nana, Nani. Maternal grandfather is Nana. Nana. Maternal grandfather, Nana. Maternal grandmother is Nani. Nani. Maternal grandmother, Nani. Late grandfather. So late we use marhum. Marhum. Dada or Nana. Marhum, Dada, Nana. Late grandmother. Marhum, Dadi, Nani. Marhum, Dadi or Marhum, Nani. Late grandmother, Marhum, Dadi, Marhum, Nani. Great grandfather is Par Dada or Par Nana, depending upon if you are talking about your maternal great grandfather or maternal or paternal great grandfather. Par Dada, Par Nana. Great grandfather,
परदादा पर नाना। सिमिलरली ग्रेट ग्रैंड मदर इज पर दादी और पर नानी। पर दादी पर नानी ग्रेट ग्रैंड मदर पर दादी पर नानी। ग्रेट ग्रेट ग्रैंड फादर इज कॉल्ड लक्कड़ दादा। लक्कड़ नाना, लक्कड़ दादा, लक्कड़ नाना। ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर, लक्कड़ दादा, लक्कड़ नाना। सिमिलरली ग्रेट ग्रेट ग्रैंडमदर इज लक्कड़ दादी और लक्कड़ नानी। लक्कड़ दादी, लक्कड़ नानी। ग्रेट ग्रेट ग्रैंडमदर, लक्कड़ दादी, लक्कड़ नानी। पैटर्नल अंकल हु इज योर फादर्स डैड इज कॉल्ड आइदर ता या इफ ही इज द एल्डर ब्रदर ऑफ योर डैड। और चा चा इफ ही इज द यंगर ब्रदर ऑफ योर डैड। ताया चाचा, पैटर्नल अंकल ताया चाचा। पैटर्नल आंट इज कॉल्ड फू पो और फू पी। फूफो फूफी, पैटर्नल आंट फूफो फूफी। फूफी फूफो फूफी, पैटर्नल आंट फूफो फूफी। पैटर्नल अंकल हु इज पैटर्नल आंट्स हस्बैंड इज कॉल्ड फूफा फूफा फूफा। पैटर्नल अंकल हु इज योर पैटर्नल आंट्स हस्बैंड इज कॉल्ड फूफा। सिमिलरली पैटर्नल आंट हु इज योर पैटर्नल अंकल्स वाइफ इज आइदर ताई और चच्ची। चच्ची इफ शी इज तायाज वाइफ देन इट्स ताई एंड इफ शी इज चच्चाज वाइफ देन शी इज चच्ची। ताई चच्ची, पैटर्नल आंट ताई चच्ची। मैटर्नल अंकल इज कॉल्ड मामू मामू। मैटर्नल अंकल मामू। मैटर्नल आंट इज खाला खाला। मैटर्नल आंट खाला। मैटर्नल अंकल हु इज मैटर्नल आंट्स हस्बैंड इज खालू खालू। मैटर्नल अंकल खालू। मैटर्नल आंट हु इज मैटर्नल अंकल्स वाइफ इज मू मानी और सम पीपल से मामी। मू मानी मामी, मैटर्नल आंट मू मानी मामी। मू मानी मामी। देन वी हैव गॉट कजन। यूजुअली कजन्स आर कॉल्ड कजन।
Or if you want to be more specific, then you can either say, if he is your uncle's son, paternal uncle's son, then you can say, चचा जाद भाई, चचा जाद बहन फॉर योर फीमेल कज़न, और फुफो जाद भाई. डिपेंड, यू जस्ट हैव टू ऐड द रिलेशन विद योर अंकल और आंटी, एंड देन ऐड जाद, एंड देन आइदर भाई और बहन, डिपेंडिंग अपॉन देयर जेंडर. भाई इज़ फॉर ब्रदर एंड बहन इज़ फॉर सिस्टर. फुफो जाद भाई, और वी कैन से मामूजाद भाई, मामू जाद बहन, एंड सो एन एंड सो फोर्थ. यू जस्ट हैव टू ऐड द रिलेशन विथ योर अंकल और आंट, एंड देन जाद बहन जाद भाई. बट इट्स सिंपली वी कॉल कज़न एज कज़न्स. ओके, नेफ्यू इज भतीजा, भतीजा भतीजा इज योर ब्रदर्स सन. एंड भांजा, भांजा इज योर सिस्टर्स सन. भतीजा भांजा, नेफ्यू भतीजा भांजा. नीस, सिमिलरली इट्स आइदर भतीजी फॉर योर ब्रदर्स डॉटर और भान जी फॉर योर सिस्टर्स डॉटर. भतीजी भांजी, नीस भतीजी भांजी. देन वी हैव गॉट इन लॉज. इन लॉज, लॉज एज सुस राल, ससुराल. इन लॉज, ससुराल और ससुराल वाले. फादर इन लॉ इज सुस सर, सुसर. फादर इन लॉ सुसर, सुसर. मदर इन लॉ इज सास, सास. मदर इन लॉ सास. ब्रदर इन लॉ, हस्बैंड्स ब्रदर इज देवर, देवर. एंड हिज वाइफ इज देवरानी. ब्रदर इन लॉ देवर, हु इज हस्बैंड्स ब्रदर. सो इट्स अ लिटिल कॉम्प्लिकेटेड, बट यू हैव टू रिमेंबर दीज रिलेशंस इफ यू वॉन्ट टू स्पीक हिंदी एंड उर्दू सेंटेंसेज रिलेटेड टू योर रिलेटिव्स. सिस्टर इन लॉ, हु इज योर हस्बैंड्स सिस्टर इज नंद, एंड नंद, नंद. सिस्टर इन लॉ नंद. नाउ ब्रदर इन लॉ, हु इज योर वाइफ्स ब्रदर, इज साला, साला. ब्रदर इन लॉ साला. एंड सिस्टर इन लॉ, हु इज योर वाइफ्स सिस्टर, इज साली, साली. सिस्टर इन लॉ साली. गॉड पेरेंट्स आर गॉड पेरेंट्स. गॉड फादर इज गॉड फादर, बिकॉज यूजली वी डोंट हैव द कॉन्सेप्ट्स ऑफ गॉड पेरेंट्स और गॉड फादर इन द सब कॉन्टिनेंट.
Godmother is godmother. Godson is godson. Goddaughter is goddaughter. Step is sotela or soteli. Sotela if it's a male, and soteli if it's a female. Sotela, soteli. Step, sotela, soteli. Stepfather. Usually we call sotela bap or sotele pita abu. Sotela bap, sotele pita abu. Stepfather, sotela bap, sotele pita abu. Stepmother. Soteli ma is usually used when we are talking about the third person. But when a child call, then he or she will say his stepmom as mom or mother, ma, ammi. Soteli ma or soteli mata ammi. Soteli ma, soteli mata ammi. Stepmother, soteli ma, soteli mata or soteli ammi. Stepbrother. Simply you just have to add sotela or soteli. Sotela bhai, because brother is bhai and stepbrother is sotela bhai. Stepsister is, yes, you guessed it right, it's soteli behen. Soteli behen. Stepsister, soteli behen. Stepson, yes, sotela beta. Sotela beta. Stepson, sotela beta. Stepdaughter is soteli beti. Soteli beti. Stepdaughter, soteli beti. Now we will learn some sentences and phrases to ask another person about his or her family, and then we will look into the answers. How is your family? Aapka parivar or khandan. You can use both the words, aapka parivar or khandan. Kaisa hai? Aapka parivar kaisa hai? Aapka khandan kaisa hai? How is your family? Aapka parivar kaisa hai? Aapka khandan kaisa hai? How many people are there in your family? Aapke parivar, or you can add khandan. I will use both the words. Aapke parivar khandan mein kitne log hain? Aapke parivar khandan mein kitne log hain? How many people are there in your family? Aapke parivar khandan mein kitne log hain? And usually some people will answer 30 or 35, and they will not be telling lie, because in a single house sometimes you have to live with your in-laws, or you have a big family and you are living with your brothers, sisters and their children. So usually you have to be specific if you want to ask about their infradi khandan, apna parivar. Okay, so it's a little different in subcontinent.
हाउ मैनी पीपल आर देयर इन योर फैमिली, आपके परिवार खानदान में कितने लोग हैं? हाउ बिग इज़ योर फैमिली, आपका परिवार खानदान कितना बड़ा है? आपका परिवार खानदान कितना बड़ा है? हाउ बिग इज़ योर फैमिली, आपका परिवार और खानदान कितना बड़ा है? हु आर योर इमीडिएट फैमिली मेम्बर्स? आपके करीबी करीबी परिवार और खानदान के लोग कौन हैं? देन एंड डोंट बी सरप्राइज इफ दे स्टार्ट टेलिंग यू अबाउट देयर अंकल्स एंड आंट्स एंड देयर चिल्ड्रेन, बिकॉज मैनी पीपल कंसिडर देम एज करीबी ख़ानदान, एंड देन देर आर दूर का ख़ानदान और दूर के रिश्तेदार, एंड दे आर हंड्रेड्स ऑफ देम एंड सम पीपल नो अबाउट देम, सो डोंट बी सरप्राइज. आपके करीबी परिवार ख़ानदान के लोग कौन हैं? हु आर योर इमीडिएट फैमिली मेम्बर्स? आपके करीबी परिवार ख़ानदान के लोग कौन हैं? आई हैव फाइव पीपल इन माई फैमिली, सो पीपल यूजली इंक्लूड देयर सेल्फ वाइल टेलिंग अबाउट देयर फैमिली, जस्ट लाइक इन इंग्लिश. मेरे परिवार और ख़ानदान में पांच लोग हैं. मेरे परिवार ख़ानदान में पांच लोग हैं. आई हैव फाइव पीपल इन माई फैमिली, मेरे परिवार ख़ानदान में पांच लोग हैं. देयर आर फाइव पीपल इन माई फैमिली, इट्स द सेम. मेरे परिवार ख़ानदान में पांच लोग हैं. देयर आर फाइव पीपल इन माई फैमिली, मेरे परिवार और ख़ानदान में पांच लोग हैं. समटाइम्स पीपल टेल इन डिटेल, जस्ट लाइक इन दिस एग्जाम्पल. देयर आर सिक्स पीपल इन माई फैमिली. आई हैव टू ब्रदर्स, टू सिस्टर्स एंड माई पेरेंट्स. सो देयर शुड बी टू एंड टू, इंक्लूडिंग देमसेल्व्स इट वुड बी सेवन. सॉरी. ओके. मेरे परिवार और ख़ानदान में सात लोग हैं. दो भाई भाई, दो बहने और मेरे माता पिता और अम्मी अब्बू. सो इट डिपेंड्स फ्रॉम वेयर दे डू दे बिलोंग. इफ दे लिव इन अ सिटी देन दे विल से अम्मी अब्बू, और इन उर्दू यूजली दे से अम्मी अब्बू, एंड इन हिंदी यूजली दे से माता पिता और इन द विलेजेस. मेरे परिवार में सात लोग हैं, दो भाई दो बहने और मेरे माता पिता और अम्मी अब्बू. देयर आर सेवन पीपल इन माई फैमिली. आई हैव टू ब्रदर्स, टू सिस्टर्स एंड माई पेरेंट्स. मेरे परिवार ख़ानदान में सात लोग हैं, दो भाई दो बहने और माता पिता. और अनदर एग्जाम्पल कैन बी
There are four people in my family: my wife, my son, my daughter, and myself. मेरे परिवार खानदान में चार लोग हैं। मेरी पत्नी और बीवी। I'm just using these two versions to let you understand and remember all the words. Mera beta, meri beti. Now you see, for female we use meri and for male we use mera and or main. मेरे परिवार खानदान में चार लोग हैं: मेरी पत्नी बीवी, मेरा बेटा, मेरी बेटी और मैं. देर आर फोर पीपल इन माई फैमिली: माई वाइफ, माई सन, माई डॉटर एंड माई सेल्फ. मेरे परिवार खानदान में चार लोग हैं: मेरी पत्नी बीवी, मेरा बेटा, मेरी बेटी और मैं. आई हैव अ मदर और यूजुअली किड्स से मॉमी और मॉम. मेरी एक माता और अम्मी हैं. मेरी माँ है. सम पीपल से इट लाइक दिस, मेरी माँ है और मेरी एक माता और अम्मी है, मेरी माता और अम्मी हैं. सो यूजुअली वी डोंट यूज एक बिकॉज इट्स अंडरस्टूड अनलेस हिज और हर फादर हैज मैरिज ट्वाइस और थ्राइस. मेरी माता और अम्मी हैं. But in that case, it would be stepmom or stepmother. I have a mother. Meri mata ammi hai. I have a father, daddy for kids or dad. Mere pita abbu hai. Mere pita aur abbu hai. I have a father. Mere pita mera nahi, mere. Sorry. मेरे पिता अबू हैं बिकॉज नाउ वी आर यूजिंग दिस फॉर रिस्पेक्ट. हैं इस फॉर रिस्पेक्ट. मेरा बेटा है बट मेरे पिता हैं बिकॉज फॉर आवर एल्डर्स वी यूज वर्ड्स टू रिस्पेक्ट देम. आई हैव वन ब्रदर. नाउ हियर आई विल यूज मेरा. एक भाई है. मेरा एक भाई है. आई हैव वन ब्रदर. मेरा एक भाई है. आई जस्ट हैव वन सिस्टर. मेरी सिर्फ जस्ट इज सिर्फ एक बहन है. मेरी सिर्फ एक बहन है. आई जस्ट हैव वन सिस्टर. मेरी सिर्फ एक बहन है. आई हैव अ यंगर सिस्टर हु इज स्टडिंग इन अ यूनिवर्सिटी. नाउ यू आर इंट्रोड्यूसिंग योर फैमिली इन डिफरेंट वेज. मेरी एक बहन है जो यूनिवर्सिटी में पढ़ती है. मेरी एक बहन है जो यूनिवर्सिटी में पढ़ती है. आई हैव अ यंगर सिस्टर हु इज स्टडिंग इन अ यूनिवर्सिटी. मेरी एक बहन है जो यूनिवर्सिटी में पढ़ती
है या जो यूनिवर्सिटी में पढ़ रही है। बिकॉज पढ़ती है मीन्स हु स्टडीज इन अ यूनिवर्सिटी, एंड पढ़ रही है इज स्टडिंग इन अ यूनिवर्सिटी। सो इट्स बेटर इफ आई से पढ़ रही है। माई एल्डर ब्रदर वर्क्स फॉर एन इंटरनेशनल कंपनी। मेरा बड़ा भाई एक इंटरनेशनल कंपनी के लिए काम करता है। मेरा बड़ा भाई एक इंटरनेशनल कंपनी के लिए काम करता है। माय एल्डर ब्रदर वर्क्स फॉर एन इंटरनेशनल कंपनी। मेरा बड़ा भाई एक इंटरनेशनल कंपनी के लिए काम करता है। आई हैव टू ब्रदर्स। नाउ यू विल से मेरे दो भाई हैं। मेरे दो भाई हैं। आई हैव टू ब्रदर्स। मेरे दो भाई हैं। एंड यूजली इन इंग्लिश वी कैन राइट लाइक दिस। आई हैव टू ब्रदर्स। मेरे दो भाई हैं। वी आर थ्री ब्रदर्स। हम तीन भाई हैं। हम तीन भाई हैं। नाउ यू आर इंक्लूडिंग योर सेल्फ। वी आर थ्री ब्रदर्स। हम तीन भाई हैं। आई एम एन ओनली चाइल्ड। मैं अकलौती औलाद हूँ। मैं अकलौती औलाद हूँ। अकलौती मीन्स ओनली, औलाद मीन्स चाइल्ड। यू कैन से मैं अकलौता बेटा हूँ, मैं अकलौती बेटी हूँ, और यू कैन से मैं अकलौती औलाद हूँ। आई एम एन ओनली चाइल्ड। मैं अकलौती औलाद हूँ। आई हैव थ्री सिस्टर्स। मेरी तीन बहनें हैं। मेरी तीन बहनें हैं। आई हैव थ्री सिस्टर्स। मेरी तीन बहनें हैं। आई हैव एन ओल्डर ब्रदर एंड टू ओल्डर सिस्टर्स। मेरा बड़ा भाई है और यू कैन से मेरा एक बड़ा भाई, एक बड़ा भाई और दो बड़ी बहनें हैं। मेरा एक बड़ा भाई और दो बड़ी बहनें हैं। मेरा एक बड़ा भाई और दो बड़ी बहनें हैं। आई हैव एन ओल्डर ब्रदर एंड टू ओल्डर सिस्टर्स। मेरा एक बड़ा भाई और दो बड़ी बहनें हैं। आई एम द यंगेस्ट इन द फैमिली। मैं परिवार और ख़ानदान में सबसे छोटा। सबसे बड़ा इज ओल्डेस्ट, सबसे छोटा इज छोटा हूँ। मैं परिवार ख़ानदान में सबसे छोटा हूँ। फॉर अ मेल पर्सन एंड फॉर अ फीमेल, मैं परिवार ख़ानदान में सबसे छोटी हूँ। मैं परिवार ख़ानदान में सबसे छोटा हूँ। मैं परिवार और ख़ानदान में सबसे छोटी हूँ। आई एम द यंगेस्ट इन द फैमिली। मैं परिवार
और खानदान में सबसे छोटा हूँ। मैं परिवार में सबसे छोटी हूँ फॉर फीमेल। आई एम द मिडल चाइल्ड। मैं दरमियाना बच्चा हूँ। मैं दरमियाना बच्चा हूँ। आई एम द मिडल चाइल्ड। मैं दरमियाना बच्चा हूँ। आई एम द ओल्डेस्ट वन इन द फैमिली। मैं परिवार खानदान में सबसे बड़ा हूँ फॉर मेल एंड सबसे मैं परिवार खानदान में सबसे बड़ी हूँ फॉर फीमेल। आई एम द ओल्डेस्ट वन इन द फैमिली। मैं परिवार खानदान में सबसे बड़ा हूँ। मैं परिवार खानदान में सबसे बड़ी हूँ। आई एम द ओल्डेस्ट वन इन द फैमिली। मैं परिवार में सबसे बड़ा हूँ एंड फॉर फीमेल मैं खानदान में सबसे बड़ी हूँ। आई जस्ट हैव वन ब्रदर हु इज 2 ईयर यंगर देन मी। मेरा सिर्फ एक भाई है जो के मुझसे 2 साल छोटा है। मेरा सिर्फ एक भाई है जो के मुझसे 2 साल छोटा है। आई जस्ट हैव वन ब्रदर हु इज 2 ईयर्स यंगर देन मी। मेरा सिर्फ एक भाई है जो कि मुझसे 2 साल छोटा है। माई डैड इज वन ऑफ 6 चिल्ड्रेन सो आई हैव अ लॉट ऑफ कजन्स। मेरे पिता और अब्बू मेरे अबू 6 बच्चों में से एक हैं। इस लिए मेरे बहुत ज़्यादा कजन्स हैं। मेरे पिता अबू 6 बच्चों में से एक हैं। इसलिए मेरे बहुत ज़्यादा कजन्स हैं। माई डैड इज़ वन ऑफ द 6 चिल्ड्रेन सो आई हैव अ लॉट ऑफ कजन्स। वन ऑफ द 6 चिल्ड्रेन आई थिंक इट्स बेटर इफ यू राइट इट लाइक दिस। मेरे पिता अबू 6 बच्चों में से एक हैं। इसलिए मेरे बहुत ज़्यादा कज़न्स हैं। मोस्ट ऑफ माई रिलेटिव्स लिव इन UK। मेरे ज़्यादातर रिश्तेदार UK में रहते हैं। मेरे ज़्यादातर रिश्तेदार UK में रहते हैं। मोस्ट ऑफ माई रिलेटिव्स लिव इन द UK। मेरे ज़्यादातर रिश्तेदार UK में रहते हैं। आई डोंट सी देम क्वाइट ऑफन। मैं उन से अक्सर नहीं मिलता। मैं उनसे अक्सर नहीं मिलता।
फॉर मेल एंड फॉर फीमेल मैं उनसे अक्सर नहीं मिलती. आई डोंट सी देम क्वाइट ऑफन मैं उनसे अक्सर नहीं मिलता. मैं उनसे अक्सर नहीं मिलती फॉर फीमेल. आई हैव फोर किड्स टू बॉयज एंड टू गर्ल्स. मेरे चार बच्चे हैं. दो लड़के और दो लड़कियां. मेरे चार बच्चे हैं, दो लड़के और दो लड़कियां. आई हैव फोर किड्स टू बॉयज एंड टू गर्ल्स. मेरे चार बच्चे हैं, दो लड़के और दो लड़कियां. We have two kids. One is 3 and the other one is newborn. हमारे दो बच्चे हैं. एक 3 साल का है. और if she is a female then you will say 3 साल की है. और दूसरा अभी पैदा हुआ है. हमारे दो बच्चे हैं, एक 3 साल का है और 3 साल की है और दूसरा अभी पैदा हुआ है. एंड इफ शी इज़ अ फीमेल देन यू से दूसरी अभी पैदा हुई है. हमारे दो बच्चे हैं, एक 3 साल का है, 3 साल की है और दूसरी अभी पैदा हुआ है, अभी पैदा हुई है. वी हैव टू किड्स, वन इज 3 एंड द अदर वन इज न्यू बॉर्न. हमारे 3 बच्चे हैं, 2 बच्चे हैं, एक 3 साल का है और दूसरा अभी पैदा हुआ है. We have a newborn son. हमारा एक नौजायदा बच्चा है. बेटा है. It's better if you say बच्चा और बेटा. So बेटा is a better word. हमारा एक नौजायदा बेटा है. We have a newborn son. हमारा एक नौजायदा बेटा है. We are expecting our first child in December. हमारा बच्चा दिसंबर में पैदा होगा. हमारा बच्चा दिसंबर में पैदा होगा. We are expecting our first child in December. हमारा बच्चा दिसंबर में पैदा होगा. माई वाइफ इज एक्सपेक्टिंग. मेरी पत्नी और बीवी एक्सपेक्ट कर रही है. और इट्स बेटर इफ यूजली वी से उम्मीद से है. उम्मीद इज होप. उम्मीद से है. माई वाइफ इज एक्सपेक्टिंग. मेरी पत्नी बीवी उम्मीद से है. आई एम वेरी क्लोज टू माई पेरेंट्स. आई सी देम एवरी वीकेंड. मैं अपने
वालिदैन के बहुत करीब हूँ। मैं उन्हें हर हफ्ता वार छुट्टी पे मिलता हूँ। यू कैन से देखता हूँ, बट इट्स बेटर इफ यू से मिलता हूँ। एंड फॉर फीमेल, मैं अपने वालदेन के बहुत करीब हूँ, मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलती हूँ। मैं अपने वालदेन के बहुत करीब हूँ, मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलता हूँ। फॉर फीमेल, मैं अपने वालदेन के बहुत करीब हूँ। यू कैन से अम्मी अबू इंस्टेड ऑफ वालदेन। मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलती हूँ। आई एम वेरी क्लोज टू माई पेरेंट्स, आई सी देम एवरी वीकेंड। मैं अपने वालिदैन के बहुत करीब हूँ, मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलता हूँ। एंड फॉर फीमेल, मैं अपने माता पिता के बहुत करीब हूँ, मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलती हूँ। I see my older sister, elder sister, once a month. I see my elder sister once a month. We have often dinner together. मैं अपनी बड़ी बहन और अपने बड़े भाई से महीने में एक दफा मिलता हूँ। We have often dinner together. हम अक्सर रात का खाना इकट्ठा खाते हैं। मैं अपनी बड़ी बहन से महीने में एक दफ़ा मिलता हूँ। हम अक्सर रात का खाना इकट्ठे खाते हैं। सो देयर इज़ नो एल्डर ब्रदर, सो इट्स बेटर। आई सी माई एल्डर सिस्टर वंस अ मंथ। वी हैव ऑफन डिनर टुगेदर। मैं अपनी बड़ी बहन से महीने में एक दफ़ा मिलता हूँ। एंड फॉर फीमेल, यू विल से मिलती हूँ। हम अक्सर रात का खाना इकट्ठा खाते हैं। माई ब्रदर लिव्स अब्रॉड विद हिज फैमिली। मेरा भाई अपने परिवार खानदान के साथ बाहर रहता है। मेरा बड़ा भाई या मेरा भाई अपने परिवार के साथ बाहर रहता है। माई ब्रदर लिव्स अब्रॉड विद हिज फैमिली। मेरा भाई अपने परिवार के साथ बाहर रहता है। माई सिस्टर लिव्स ओवरसीज। मेरी बहन इट्स बेटर यू कैन राइट बैरून मुल्क बट यू कैन से बाहर के मुल्क। मेरी बहन समुंदर पार रहती है। समुंदर पार रहती है। मेरी बहन समुंदर पार रहती है। माई सिस्टर लिव्स ओवरसीज। मेरी बहन समुंदर पार रहती है। आई मिस माई फैमिली। मैं अपने परिवार खानदान को
मिस करता हूँ। मैं अपने परिवार खानदान को मिस करता हूँ, मतलब वो मुझे याद आते हैं। बट इट्स ओके इफ यू से मिस। आई मिस माई फैमिली। मैं अपने परिवार खानदान को मिस करता हूँ। एंड इफ़ यू आर अ फीमेल, मैं अपने खानदान को मिस करती हूँ। आई मिस माई पेरेंट्स। यू कैन से दैट मैं अपने पेरेंट्स को मिस करता हूँ और मैं अपने मुझे मेरे वालिदैन याद आते हैं। मुझे मेरे वालिदैन याद आते हैं। मुझे मेरे वालिदैन याद आते हैं। आई मिस माई पेरेंट्स। मुझे मेरे वालिदैन याद आते हैं। माई एक्सटेंडेड फैमिली इज़ क्वाइट लार्ज। मेरे मेरा परिवार खानदान काफ़ी बड़ा है। मेरा परिवार और ख़ानदान काफ़ी बड़ा है। माई एक्सटेंडेड फैमिली इज़ क्वाइट लार्ज। मेरा परिवार काफ़ी बड़ा है। मेरा ख़ानदान काफ़ी बड़ा है। आई डोंट हैव किड्स येट। मेरे अभी बच्चे नहीं हैं। मेरे अभी बच्चे नहीं हैं। आई डोंट हैव किड्स येट। मेरे अभी बच्चे नहीं हैं। आई लाइक टू हैव अ स्मॉल फैमिली। मैं छोटा या इट्स बेटर यू से मैं मुझे पसंद है कि मेरा छोटा परिवार खानदान हो। मुझे पसंद है कि मेरा छोटा खानदान या परिवार हो। आई लाइक टू हैव अ स्मॉल फैमिली। मुझे पसंद है। आई लाइक दैट के मेरा छोटा परिवार हो। आई हैव अ स्मॉल फैमिली। आई एम द थर्ड चाइल्ड। मैं तीसरा बच्चा हूँ। मैं तीसरा बच्चा हूँ। आई एम द थर्ड चाइल्ड। मैं तीसरा बच्चा हूँ। देर इज अ गैप ऑफ 15 ईयर्स बिटवीन मी एंड माई यंगेस्ट सिस्टर। मुझ में और मेरी सबसे छोटी बहन में 15 साल का फर्क है। मुझ में और मेरी सबसे छोटी बहन में 15 साल का फर्क है। देर इज़ अ गैप ऑफ 15 ईयर्स बिटवीन मी एंड माई यंगेस्ट सिस्टर। मुझ में और मेरी सबसे छोटी बहन में 15 साल का फर्क है। आई डोंट सी माई फैमिली एज ऑफन एज आई लाइक टू बिकॉज आई लिव इन अ डिफरेंट सिटी। मैं अपने परिवार खानदान के साथ उतना नहीं मिलता जितना कि मैं चाहता और चाहती फॉर फीमेल हूँ, क्योंकि मैं
दूसरे शहर में रहता एंड रहती फॉर फीमेल हूँ। मैं अपने परिवार के साथ उतना नहीं मिलता जितना कि मैं चाहता हूँ, क्योंकि मैं दूसरे शहर में रहता हूँ। एंड फॉर फीमेल, मैं अपने परिवार के साथ उतना नहीं मिलती जितना कि मैं चाहती हूँ, क्योंकि मैं दूसरे शहर में रहती हूँ। आई डोंट सी माई फैमिली एज ऑफन एज आई लाइक टू बिकॉज आई लिव इन अ डिफरेंट सिटी। मैं अपने परिवार के साथ उतना नहीं मिलता जितना कि मैं चाहता हूँ, क्योंकि मैं दूसरे शहर में रहता हूँ। एंड फॉर फीमेल, मैं अपने परिवार के साथ उतना नहीं मिलती जितना कि मैं चाहती हूँ, क्योंकि मैं दूसरे शहर में रहती हूँ। यू हैव अ ब्यूटिफुल फैमिली। आपका परिवार, खानदान खूब सूरत है। आपका खानदान खूबसूरत है। आपका परिवार खूबसूरत है। यू हैव अ ब्यूटिफुल फैमिली। आपका परिवार, खानदान खूबसूरत है। योर किड्स आर गॉर्जियस। आप के बच्चे प्यारे हैं। योर किड्स आर गॉर्जियस। आपके बच्चे प्यारे हैं। आपके बच्चे प्यारे हैं। आई लाइक योर फैमिली। मुझे आपका परिवार, खानदान पसंद आया। मुझे आपका परिवार पसंद आया। आई लाइक योर फैमिली। मुझे आपका परिवार पसंद है। यू कैन से पसंद है और पसंद आया। बोथ आर करेक्ट। डू यू मीट देम ऑफन। क्या आप उनसे अक्सर मिलते हैं? क्या आप उनसे अक्सर मिलते हैं? डू यू मीट देम ऑफन। क्या आप उनसे अक्सर मिलते हैं? पे माई रिगार्ड्स टू योर पेरेंट्स। अपने वालिदैन और माता पिता को मेरा अदाब कहना। अपने वालिदैन को मेरा आदाब कहना। अपने माता पिता को मेरा आदाब कहना। पे माई रिगार्ड्स टू योर पेरेंट्स। अपने वालिदैन को मेरा रिगार्ड आदाब कहना। यू हैव गॉट अ लवली फैमिली। आपका परिवार, खानदान प्यारा है। आपका परिवार प्यारा है। यू हैव गॉट अ लवली फैमिली। आपका खानदान प्यारा है। योर किड्स आर लवली। आपके बच्चे प्यारे हैं। आपके बच्चे प्यारे हैं। योर किड्स आर लवली। आपके बच्चे प्यारे हैं। गाइज एंड गर्ल्स, दिस टाइम आई विल रिपीट द होल लेसन इन हिंदी एंड उर्दू। प्लीज़ लिसन टू मी केयरफुली एज वी विल बी डूइंग एन एक्सरसाइज आफ्टर इट एंड यू विल हैव टू स्पीक हिंदी एंड उर्दू। लेट्स स्टार्ट। परिवार, खानदान। फौरी परिवार, फौरी खानदान। इनफरादी परिवार, इनफरादी खानदान। पिता, अब्बू, बाबा। माता, अम्मी। बहन, भाई।
भाई, बहन, बड़ा भाई, छोटी बहन, सबसे बड़ा, सबसे बड़ी, सबसे छोटा एंड सबसे छोटी फॉर फीमेल, पति या पत्नी, खावद या बीवी, पति, खावद, शौहर, यू कैन से शौहर, शौहर, पत्नी, बीवी, मंगेतर, बच्चे, बच्चे, बेटा, बेटी, बड़ा, छोटा, नवाजत, नौजायदा, मैं, परिवार, खानदान, रिश्तेदार, ददियाल, ननियाल, बड़े अब्बू, बड़े अम्मी, दादा दादी, नाना नानी, दादा दादी, दादा, दादी, दादो, नाना नानी, नाना और नानो, नानी और नानो, मरहूम दादा, मरहूम नाना, मरहूम दादी, मरहूम नानी, पर दादा, पर नाना, पर दादी, पर नानी, लक्कड़ दादा, लक्कड़ नाना, लक्कड़ दादी, लक्कड़ नानी, ताया, चचा, फूफो, फूफी, फूफा, ताई, चची, मामू, खाला, खालू, मुमानी, मामी, कजन, चचाजाद भाई, चचाजाद बहन, फूफोजाद बहन, फूफोजाद भाई, मामूजाद बहन, एक्सेट्रा, भतीजा, भांजा, भतीजी, भांजी, ससुराल, ससुर, सास, देवर, नंद, साला, साली, गॉड पेरेंट्स, गॉड फादर, गॉड मदर, गॉड सन, गॉड डॉटर, सुतेला, सुतेली, सुतेला बाप,
सोतेले पिता सोतेले अब्बू, सोतेली माँ सोतेली माता सोतेली अम्मी, सोतेला भाई। सोतेली बहन, सोतेला बेटा, सोतेली बेटी। आपका परिवार खानदान कैसा है? आपके परिवार खानदान में कितने लोग हैं? आपका परिवार खानदान कितना बड़ा है? आपके करीबी परिवार खानदान के लोग कौन हैं? मेरे परिवार खानदान में 5 लोग हैं। मेरे परिवार खानदान में 5 लोग हैं। मेरे परिवार में 7 लोग हैं, 2 भाई 2 बहनें और मेरे माता पिता अम्मी अब्बू वालिदैन। मेरे ख़ानदान में 4 लोग हैं, मेरी पत्नी बीवी, मेरा बेटा, मेरी बेटी और मैं, और यू कैन से मेरा पति फॉर हस्बैंड। मेरी माता हैं, मेरी अम्मी हैं, मेरी माँ है, मेरे पिता हैं, मेरे अब्बू हैं, मेरा एक भाई है, मेरी सिर्फ एक बहन है, मेरी एक बहन है जो यूनिवर्सिटी में पढ़ रही है। मेरा बड़ा भाई एक इंटरनेशनल कंपनी में काम करता है, एंड यूजुअली इंटरनेशनल इज बैन अक्वामी बट यू कैन से इंटरनेशनल। मेरे 2 भाई हैं, हम 3 भाई हैं, मैं अकलौती औलाद हूँ, मेरी 3 बहनें हैं, मेरा एक बड़ा भाई और 2 बड़ी बहनें हैं। मैं परिवार में सबसे छोटा हूँ, एंड फॉर फीमेल मैं परिवार में सबसे छोटी हूँ। मैं दरमियाना बच्चा हूँ, फॉर फीमेल मैं दरमियानी बच्ची हूँ। मैं परिवार में सबसे बड़ा हूँ, फॉर फीमेल मैं परिवार में सबसे बड़ी हूँ। मेरा सिर्फ एक भाई है जो कि मुझसे 2 साल छोटा है। मेरे अब्बू 6 बहनों 6 बच्चों सॉरी दिस इज बच्चों मेरे अब्बू 6 बच्चों में से एक हैं, इसलिए मेरे बहुत ज़्यादा कज़न्स हैं। मेरे ज़्यादातर रिश्तेदार यूके में रहते हैं, मैं उनसे अक्सर
नहीं मिलता? फॉर फीमेल, मैं उनसे अक्सर नहीं मिलती। मेरे 4 बच्चे हैं, 2 लड़के और 2 लड़कियां। हमारे 2 बच्चे हैं, एक 3 साल का है और दूसरा अभी पैदा हुआ है। फॉर फीमेल चिल्ड्रन, हमारे 2 बच्चे हैं, एक 3 साल की है और दूसरी अभी पैदा हुई है। हमारा एक नौजायदा बेटा है। हमारा बच्चा दिसंबर में पैदा होगा। मेरी पत्नी उम्मीद से है। मैं अपने वालिदैन माता पिता के बहुत करीब हूँ। मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलता हूँ। फॉर फीमेल, मैं अपने वालदेन के बहुत करीब हूँ। मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलती हूँ। मैं अपनी बड़ी बहन से महीने में एक दफ़ा मिलता और मिलती हूँ। हम अक्सर रात का खाना इकट्ठा खाते हैं। मेरा भाई अपने परिवार के साथ बाहर रहता है। मेरी बहन समुंदर पार रहती है। मैं अपने परिवार को मिस करता हूँ। मैं अपने परिवार को मिस करती हूँ। फॉर फीमेल, मुझे मेरे वालदैन याद आते हैं। मुझे मेरे अम्मी अब्बू याद आते हैं। मेरा परिवार काफ़ी बड़ा है। मेरे अभी बच्चे नहीं हैं। मुझे पसंद है कि मेरा छोटा परिवार हो। और यू कैन से मैं चाहता हूँ, विच इज़ आई वॉन्ट। मैं तीसरा बच्चा हूँ। मुझ में और मेरी सबसे छोटी बहन में 15 साल का फ़र्क है। मैं अपने ख़ानदान के साथ उतना नहीं मिलता जितना कि मैं चाहता हूँ, क्योंकि मैं दूसरे शहर में रहता हूँ। फॉर फीमेल, मैं अपने परिवार के साथ उतना नहीं मिलती जितना कि मैं चाहती हूँ, क्योंकि मैं दूसरे शहर में रहती हूँ। आपका परिवार खूबसूरत है, सुंदर है। यू कैन से सुंदर इंस्टेड ऑफ खूबसूरत, बोथ आर करेक्ट। आपके बच्चे प्यारे हैं। मुझे आपका परिवार पसंद है। मुझे आपका परिवार पसंद आया। क्या आप उनसे अक्सर मिलते हैं? अपने वालदैन को मेरा आदाब कहना। आपका परिवार प्यारा है। आपके बच्चे प्यारे हैं। गाइज एंड गर्ल्स, दिस टाइम वी विल डू एन एक्सरसाइज। आई विल स्पीक इन इंग्लिश एंड यू विल स्पीक इन हिंदी एंड उर्दू। लेट्स स्टार्ट। फैमिली, प्लीज स्पीक। यस, परिवार और ख़ानदान। इमीडिएट फैमिली, प्लीज स्पीक। यस, फौरी परिवार, फौरी खानदान।
Nuclear family, please speak. Yes, infradi parivar or infradi khandan. Infradi means individual. Father, dad, papa, please speak. Very good. Pita, abbu or baba. Mother, mom, please speak. Yes. Mata, ammi. Siblings, yes. Good. Behan, bhai. Brother, please speak. Yes, bhai. Sister, please speak. Good. Behan. Elder brother, please speak. Yes, bada bhai. Younger sister, please speak. Very good, choti behen. Eldest. And for female, please speak. Yes, sabse bada for male and sabse badi for female. Youngest, please speak. And for female? Very good. Sabse chota for male and sabse choti for female. Spouse, please speak. Good. Pati ya patni or khawand ya biwi. Husband, please speak. Very good. Pati, khawad, shohar. Wife, please speak. Yes, patni or biwi. Fiance, please speak. Yes, mangetar. Children, please speak. Yes, bacche. Kids, please speak. Yes, bacche. Son, yes. Very good. Beta. Daughter, yes. Yes, beti. Older, please speak. Yes, bada. Younger, please speak. Yes, chota. Newborn, please speak. Yes, Navajat or Nozaida. Myself, yes. Good, main. Extended family, please speak. Very good, Parivar, Khandan. Relatives, please speak. Yes, Rishtedar. And you can say extended family as दूर की फैमिली, दूर का खानदान. So if it's better if I just add दूर का परिवार, दूर का खानदान. Paternal, please speak. Yes, ददियाल. Maternal, please speak. Yes, ननियाल. Grandparents, please speak. Yes, bade abbu, badi ammi. Paternal grandparents, please speak. Yes, dada, dadi. Paternal grandfather, grandpa or grandpa, please speak. Yes, or you can say da, du. Dada, dadu, bade abbu. Paternal grandmother, grandma, grandma, please speak. Yes, dadi or dado. Dada is dada or dadu and grandmother is dadi or dado. Dadu, dado. Maternal grandparents, please speak.
Yes, Nana, Nani. Maternal grandfather, please speak. Yes, Nana or Nanu. Maternal grandmother is, please speak. Yes, Nani or Nano. So it's Nanu for grandfather and Nano for grandmother. Late grandfather, please speak. Yes, Marhum Dada or Marhum Nana. Late grandmother, please speak. Very good. Marhum Dadi or Marhum Nani. Great grandfather, please speak. Yes, Par Dada or Par Nana. Great grandmother, please speak. Yes, Par Dadi or Par Nani. Great great grandfather, please speak. Yes, Lakkad Dada or Lakkad Nana. And great great grandmother, please speak. Yes, Lakkad Dadi or Lakkad Nani. Paternal uncle, please speak. Yes, Taya if he is the elder brother of your dad, and Chacha if he is the younger brother. Paternal aunt, please speak. Yes, Pupo or Pupi. Paternal uncle, who is paternal aunt's husband, please speak. Yes, Pupa. Paternal aunt, who is paternal uncle's wife, please speak. Yes, Tai or Chachi. Maternal uncle, please speak. Yes, Mamu. Maternal aunt, please speak. Very good, Khala. Maternal uncle, who is maternal aunt's husband, please speak. Yes, Khalu. Maternal aunt, who is maternal uncle's wife, please speak. Yes, Momani or Mami. Cousin, please speak. Yes, cousin is either cousin or Chachazad Bhai, Chachazad Behan, Pupozad Bhai, Pupozad Behan, Mamuzad, etc. and etc. Nephew, please speak. Yes, Bhatija for brother's son and Bhanja for sister's son. Niece, please speak. Very good. Bhatija for brother's daughter and Bhanji for sister's daughter. In-laws, please speak. Yes, Susral. Father-in-law, please speak. Good, Susur. Mother-in-law, yes, Sas. Good. Brother-in-law, husband's brother, please speak. Yes, Devar. Sister-in-law, husband's sister, please speak. Yes, Nand. Brother-in-law, brother w wife's brother, please speak. Yes, Sala. Sister-in-law, wife's sister. Yes, Sali. Godparents are godparents. Godfather, godfather. Godmother, godmother. Godson, godson. Goddaughter, goddaughter. Step, please speak. Yes, Sotela for male, Soteli for female. Stepfather, please speak. Yes, Sotela Bap for third person, if we are talking about the third person. He is his stepfather. Wo uska Sotela Bap hai. But if you want to say, tumhara,
हाउ इज़ योर स्टेप फादर, आपके सुतेले पिता कैसे हैं? देन यू विल से सुतेले फॉर रिस्पेक्ट. ओके, स्टेप मदर प्लीज स्पीक. गुड, सोतेली माँ, सोतेली माता, सोतेली अम्मी. स्टेप ब्रदर प्लीज स्पीक. यस, सोतेला भाई. स्टेप सिस्टर प्लीज स्पीक. यस, सोतेली बहन. स्टेप सन प्लीज स्पीक. गुड, सोतेला बेटा. स्टेप डॉटर प्लीज स्पीक. यस, सोतेली बेटी. हाउ इज योर फैमिली प्लीज स्पीक. यस, आपका परिवार कैसा है? हाउ मैनी पीपल आर देयर इन योर फैमिली प्लीज स्पीक. यस, आपके परिवार खानदान में कितने लोग हैं? हाउ बिग इज योर फैमिली प्लीज स्पीक. वेरी गुड, आपका परिवार खानदान कितना बड़ा है? हु आर योर इमीडिएट फैमिली मेम्बर्स प्लीज स्पीक. यस, आपके करीबी परिवार खानदान के लोग कौन हैं? आई हैव 5 पीपल इन माई फैमिली प्लीज स्पीक. गुड, मेरे परिवार खानदान में 5 लोग हैं. देयर आर 5 पीपल इन माई फैमिली प्लीज स्पीक. गुड, मेरे खानदान में 5 लोग हैं. देयर आर 7 पीपल इन माई फैमिली. आई हैव 2 ब्रदर्स, 2 सिस्टर्स एंड माई पेरेंट्स प्लीज स्पीक. गुड, मेरे परिवार खानदान में 7 लोग हैं. 2 भाई, 2 बहनें और मेरे माता पिता या अम्मी अबू. देर आर 4 पीपल इन माई फैमिली, माई वाइफ, माई सन, माई डॉटर एंड माई सेल्फ प्लीज स्पीक. गुड, मेरे परिवार खानदान में 4 लोग हैं. मेरी पत्नी या बीवी, मेरा बेटा, मेरी बेटी और मैं. आई हैव अ मदर प्लीज स्पीक. यस, मेरी माता अम्मी हैं. आई हैव अ फादर प्लीज स्पीक. गुड, मेरे पिता अब्बू हैं. आई हैव 1 ब्रदर प्लीज स्पीक. वेरी गुड, मेरा एक भाई है. आई जस्ट हैव 1 सिस्टर प्लीज स्पीक. यस, मेरी सिर्फ एक बहन है. आई हैव अ यंगर सिस्टर हु इज स्टडिंग इन अ यूनिवर्सिटी प्लीज स्पीक. यस, मेरी एक बहन है जो यूनिवर्सिटी में पढ़ रही है. माई एल्डर ब्रदर वर्क्स फॉर एन इंटरनेशनल कंपनी प्लीज स्पीक. यस, मेरा बड़ा भाई एक इंटरनेशनल बैनल अक्वामी कंपनी के लिए काम करता है. I have 2 brothers, please speak. Good, मेरे 2 भाई हैं. We are 3 brothers, please speak.
यस, हम तीन भाई हैं। आई एम एन ओनली चाइल्ड, प्लीज स्पीक। यस, मैं अकलौती औलाद हूँ, अकलौता बच्चा हूँ, अकलौती बच्ची हूँ, वॉट एवर यू वॉन्ट टू से। आई हैव थ्री सिस्टर्स, प्लीज स्पीक। यस, मेरी तीन बहनें हैं। आई हैव एन ओल्डर ब्रदर एंड टू ओल्डर सिस्टर्स, प्लीज स्पीक। यस, मेरा एक बड़ा भाई और दो बड़ी बहनें हैं। आई एम द यंगेस्ट इन द फैमिली, प्लीज स्पीक। एंड फॉर फीमेल, यस, मैं परिवार में सबसे छोटा हूँ। एंड फॉर फीमेल, मैं खानदान में सबसे छोटी हूँ। आई एम द मिडिल चाइल्ड, प्लीज स्पीक। एंड फॉर फीमेल, यस, वेरी गुड, मैं दरमियाना बच्चा हूँ और मैं दरमियानी बच्ची हूँ। आई एम द ओल्डेस्ट वन इन द फैमिली, प्लीज स्पीक। एंड फॉर फीमेल, यस, मैं परिवार में सबसे बड़ा हूँ। एंड फॉर फीमेल, मैं परिवार में सबसे बड़ी हूँ। आई जस्ट हैव वन ब्रदर हु इज़ 2 years यंगर देन मी, प्लीज स्पीक। यस, मेरा सिर्फ एक भाई है जो कि मुझसे 2 साल छोटा है। माई डैड इज़ वन ऑफ द 6 चिल्ड्रेन, सो आई हैव अ लॉट ऑफ कजन्स, प्लीज स्पीक। यस, मेरे पिता अब्बू 6 बच्चों में से एक हैं, इसलिए मेरे बहुत ज़्यादा कज़न्स हैं। मोस्ट ऑफ माई रिलेटिव्स लिव इन यूके, प्लीज स्पीक। यस, मेरे ज़्यादातर रिश्तेदार यूके में रहते हैं। आई डोंट सी देम क्वाइट ऑफन, प्लीज स्पीक। एंड फॉर फीमेल, यस, मैं उनसे अक्सर नहीं मिलता। एंड फॉर फीमेल, मैं उनसे अक्सर नहीं मिलती। आई हैव 4 kids, 2 boys एंड 2 girls, प्लीज स्पीक। यस, मेरे 4 बच्चे हैं, 2 लड़के और 2 लड़कियाँ। वी हैव 2 kids, वन इज 3 एंड अदर वन इज न्यू बॉर्न, प्लीज स्पीक। एंड इफ दे आर बोथ आर गर्ल्स देन, यस, हमारे 2 बच्चे हैं, एक 3 साल का है और दूसरा अभी पैदा हुआ है। एंड इफ बोथ आर गर्ल्स देन हमारी देन इट वुड बी हमारी 2 बच्चियां हैं। सो इट्स अ लिटिल डिफिकल्ट बट इट्स ओके। हमारी 2 बच्चियां हैं, एक 3 साल की है और दूसरी अभी पैदा हुई है। वी आर एक्सपेक्टिंग आवर फर्स्ट चाइल्ड इन दिसंबर, प्लीज स्पीक। यस,
हमारा बच्चा दिसंबर में पैदा होगा, इट लिटरली मीन्स आवर चाइल्ड विल बी बोर्न इन दिसंबर। माई वाइफ इज एक्सपेक्टिंग, प्लीज स्पीक। यस, मेरी पत्नी और बीवी उम्मीद से है। आई एम वेरी क्लोज टू माई पेरेंट्स, आई सी देम एवरी वीकेंड, प्लीज स्पीक। सो बिकॉज इट्स मिलता, देयरफॉर आई चेंज इट टू मीट। ओके, मैं अपने वालिदैन के बहुत करीब हूँ, मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलता हूँ। एंड फॉर फीमेल, मैं अपने माता पिता के बहुत करीब हूँ, मैं उन्हें हर हफ्तावार छुट्टी पे मिलती हूँ। आई सी माई एल्डर सिस्टर वंस अ मंथ, वी हैव ऑफन डिनर टुगेदर, प्लीज स्पीक। गुड, मैं अपनी बड़ी बहन से महीने में एक दफ़ा मिलता हूँ, हम अक्सर रात को इकट्ठे खाना खाते हैं। एंड फॉर फीमेल, मैं अपनी बड़ी बहन से महीने में एक दफ़ा मिलती हूँ, हम अक्सर रात को खाना इकट्ठे खाते हैं। माई ब्रदर लिव्स abroad with his family, please speak. Yes, मेरा भाई अपने परिवार के साथ बाहर रहता है। My sister lives overseas, please speak. Yes, मेरी बहन समुंदर पार रहती है। I miss my family, please speak. And for female? Yes, मैं अपने परिवार को मिस करता हूँ, या फिर मैं अपने परिवार को मिस करती हूँ। For female, I miss my parents, please speak. Yes, मुझे मेरे वालिदैन और माता पिता याद आते हैं। सो आई विल जस्ट चेंज माता पिता। इट लिटरली मीन्स आई यूज टू रिमेंबर देम अ लॉट। माई एक्सटेंडेड फैमिली इज क्वाइट लार्ज, प्लीज स्पीक। Yes, good. And it's better if I add दूर का। मेरा दूर का परिवार काफ़ी बड़ा है। मेरा दूर का ख़ानदान काफ़ी बड़ा है। I don't have kids yet, please speak. Yes, मेरे अभी बच्चे नहीं हैं। I like to have a small family, please speak. Yes, मुझे पसंद है कि मेरा छोटा परिवार और खानदान हो। I am the third child, please speak. Yes, मैं तीसरा बच्चा हूँ। There is a gap of 15 years between me and my youngest sister, please speak. Yes, मुझ में और मेरी सबसे छोटी बहन में 15 साल और बरस का फर्क है। I don't see my family as often as I like to because I live in a different city, please speak.
Good. And for female? वेरी गुड. फॉर मेल, मैं अपने परिवार, खानदान के साथ उतना नहीं मिलता जितना कि मैं चाहता हूँ, क्योंकि मैं दूसरे शहर में रहता हूँ. एंड फॉर फीमेल, मैं अपने परिवार, खानदान के साथ उतना नहीं मिलती जितना कि मैं चाहती हूँ, क्योंकि मैं दूसरे शहर में रहती हूँ. यू हैव अ ब्यूटिफुल फैमिली, प्लीज स्पीक. यस, आपका परिवार सुंदर है और आपका खानदान खूबसूरत है. योर किड्स आर गॉर्जियस, प्लीज स्पीक. यस, आपके बच्चे बहुत प्यारे हैं. बिकॉज गॉर्जियस इज बहुत वेरी वेरी प्रिटी. आई लाइक योर फैमिली, प्लीज स्पीक. यस, मुझे आपका परिवार पसंद आया और मुझे आपका खानदान पसंद है. डू यू मीट देम क्वाइट ऑफन, प्लीज स्पीक. यस, और इट्स मिलते. गुड, क्या आप उनसे अक्सर मिलते हैं? पे माई रिगार्ड्स टू योर पेरेंट्स, प्लीज स्पीक. वेरी गुड, अपने वालिदैन को मेरा आदाब कहना, अपने माता पिता को मेरा आदाब कहना. सो इट्स बेटर इफ आई एड आदाब. यू हैव गॉट अ लवली फैमिली, प्लीज स्पीक. यस गुड, आपका खानदान प्यारा है. योर किड्स आर लवली, प्लीज स्पीक. वेरी गुड, आपके बच्चे प्यारे हैं. लेडीज एंड जेंटलमैन, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी फॉर दिस वीडियो ट्यूटोरियल अबाउट हाउ टू टॉक अबाउट योर फैमिली मेम्बर्स इन हिंदी एंड उर्दू बाय ifactner.com. इफ यू लाइक्ड दिस वीडियो देन प्लीज Give it a thumbs up. Please share this video on Facebook and other social media websites. Please subscribe to my channel and please visit ifactner.com for more tutorials.